Yes, student, good morning to all of you. Today we discuss here question that is called as a disaccharides. Yesterday we take the structure of the what here, the glucose and fructose, that is called as a monosaccharide. It's a what, which formula? So we discuss the Fischer-Prochsky formula as well as the Haworth-Posidon formula. So today we discuss here the disaccharide. It is a one types of a sugar. So what is disaccharide? So it is defined as when hydrolysis of this what carbohydrate, it give a two unit of a monosaccharide may be same or different. So it is called a disaccharide. So on hydrolysis of this disaccharide, it gives the two similar or same unit of a monosaccharide or a different unit of a monosaccharide called as a disaccharides. Clear beta? So in the disaccharides, how to write the structure of the what disaccharide compound like sucrose is example of disaccharide B. We take the what here B. So B topic we take the what, the unit is called what here, lactose. Sucrose, this B is called what here, so B is called as a maltose. What here? So lactose. And second we take the B point here, maltose, which is same molecular formula C12 H22O11. And C we take the lactose is called as milk sugar, is also have the same molecular formula C12 H22 and O11. So it is same molecular formula of the what, sucrose, lactose and maltose. This three is example of a disaccharide, but the it is a different component of the monosaccharide. For example, in the example of the disaccharide sucrose, sucrose on hydrolysis it gives the what, glucose and fructose. So it means the sucrose is a, those are disaccharide which is prepared by two different monosaccharide, first called as sucrose, first called as fructose and second called as what here, glucose. It means on hydrolysis of the what here, the sucrose, we get a first molecule of a glucose and second molecule of fructose. A question beta sakte hain aapko ki on hydrolysis of the what here sucrose, what we get, we get a two different monosaccharide, first called as glucose and fructose, both have the same molecular formula. It means glucose and fructose both have the what, which formula, C6H12O6. It's the molecular formula of both glucose and fructose, but have a different structural formula. Glucose contain aldehyde group, whereas the fructose contain which group here, the fructose contain a ketone functional group, CO, whereas the glucose contain a CHO aldehyde functional group. ठीक है बेटा. नाउ व्हाट इज स्ट्रक्चर ऑफ व्हाट यर सुक्रोज, व्हाट इज स्ट्रक्चर ऑफ सुक्रोज, विच स्ट्रक्चर? सो राइट डाउन द स्ट्रक्चर ऑफ सुक्रोज बाय हैवर्थ पोजिशन फार्मूला और रिंग फार्मूला. सो वी टेक द फार्मूला हियर. सो द सुक्रोज आर प्रिपेयर्ड सिमिलरली, सुक्रोज आर प्रिपेयर्ड विद द हेल्प ऑफ टू मोनोसेक्राइड कॉल्ड द फर्स्ट ग्लूकोज एंड फ्रुक्टोज. ऑन हाइड्रोलिसिस ऑल्सो गिव दट सेम व्हाट यर द कंपाउंड ग्लूकोज एंड फ्रुक्टोज. सो हाउ द सुक्रोज इज फॉर्म और हाउ टू राइट द स्ट्रक्चर ऑफ सुक्रोज बाय यूजिंग हैवर्थ पोजिशन फार्मूला. सो फर्स्ट विद द स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज एंड स्ट्रक्चर ऑफ फ्रुक्टोज, बट हियर द ग्लूकोज हैव द अल्फा डी ग्लूकोज यूनिट, वेयर द बीटा डी ग्लूकोज व्हाट हियर बीटा डी फ्रुक्टोज. सो हाउ द प्रिपेयर द स्ट्रक्चर ऑफ द व्हाट द सुक्रोज, सुक्रोज आर प्रिपेयर विद द हेल्प ऑफ व्हेन द अल्फा डी ग्लूकोज यूनिट इज रिएक्ट विथ व्हाट हियर द बीटा डी फ्रुक्टोज at the glucose, the OH attached to what here, the OH group are present on the low side called as alpha D glucose, whereas the OH group on the which side here present in the low side, so it is called what here, the beta D glucose. ठीक है बेटा. तो यहाँ पे आप इसको रिएक्शन कैरी ऑन करना है बेटा. ठीक है, तो रिएक्शन कैरी ऑन करेंगे बेटा यहाँ पे हम लोग. देखो तो ग्लूकोज का स्ट्रक्चर है बेटा. अब ये ग्लूकोज एक्चुअली है स्ट्रक्चर कैसा बेटा, हो इसको हमने कैसे फॉर्म किया. देखो यहाँ पर एक्चुअली ये जो बना कंपाउंड कैसा बना बेटा, यहाँ पर क्या था OH, यहाँ भी क्या था बेटा OH. सो इन दिस दिस OH एंड वच एच आर लॉस. सो व्हाट वी लॉस, सो लॉस ऑफ हेयर व्हाट, सो लॉस ऑफ हेयर द विच मॉलिक्यूल, सो लॉस ऑफ H2O मॉलिक्यूल. यहाँ से OH एच लॉस किया तो रिंग O बचा बेटा, तो O को क्या किया हमने इस स्ट्रेट चैन से जोड़ दिया बेटा. सो इट इज कॉल्ड व्हाट, एंड व्हेन द ग्लूकोज अल्फा डी ग्लूकोज मीन्स कार्बन नंबर फर्स्ट अडिशन द वर्ड स्टार्ट हियर ऑन द लो साइड कॉल्ड व्हाट अल्फा डी ग्लूकोज यूनिट, where is the OH attached to also the which side here, the what here upper side, it is called what here, it is called as what the beta what beta D glucose fructose.
So when the alpha D glucose unit is react with beta D fructose at a carbon number first and second, so carbon number first ka second, this called as what? Glycosidic linkage, or is also called as beta second name kya aata? Ethoxy linkage. Because it is called what here? Because it is called as which group? Ether group. It means the functional group ether what here? O here. So it is called ethoxy group or glycosidic linkage. It means when one carbon is react to another carbon to form the what? Glycosidic linkage. So in the question aise bata sakte beta, in the what here? The sucrose, which types of a glycosidic linkage is formed? So carbon number first from the alpha D glucose, or carbon number second from the what? Beta D fructose to form the what? C1 C2 is called what? Glycosidic linkage or the ethoxy linkage. Similarly, the next here, the structure of what here? The maltose, which is the same molecular formula like that of what here? Sucrose, but here maltose, which form the when the two what here? Similar molecule of the what here? The monosaccharide here. So alpha D glucose unit, same alpha D glucose unit. So similarly, on hydrolysis of this maltose, we give a two similar monosaccharide, both are glucose, and which are same nature, alpha alpha. Alpha means the carbon number first called as alpha carbon. So, इसको अल्फा वैसे लिख सकते हैं बेटा, या इसी को और अल्फा के लिखते हैं ए लिखते हैं, ए आल्सो कॉल्ड व्हाट हियर ए और अल्फा. सो हाउ द माल्टोस इज फॉर्म, तो माल्टोस विच ऑफ द मॉलिक्यूलर फॉर्मा C12H22O11 एंड द माल्टोस आर फॉर्म व्हेन द वन यूनिट ऑफ द मोनोसैकेराइड अल्फा डी ग्लूकोज यूनिट एंड सेकंड मॉलिक्यूल सिमिलर व्हाट अल्फा डी ग्लूकोज यूनिट टू फॉर्म द व्हाट हियर द माल्टोस स्ट्रक्चर बाय हावर क्वेश्चन फार्मूला. देखो यहाँ पे, तो यहाँ पर देखो बेटा, ये OH नीचे है बेटा. एक्चुअली ये कैसा बना है यहाँ पर, आप ऑब्जर्व करेंगे यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो ये OH नीचे है, दिस OH ऑन द लो साइड, इसे क्या बोलते हैं बेटा हम लोग, अल्फा बोलती है. ठीक है, ओके. तो यहाँ पे इसको चेंज करेंगे, देखो अब इसको अगर हमने यहाँ पर अल्फा लिखा, ठीक है, ये भी अल्फा है. ठीक है, तो यहाँ से OH और H लॉस किया, तो वाट वी लॉस, लॉस ऑफ अ वाटर मॉलिक्यूल. सो वाट वी गेट, दिस OH H रिमेनिंग पार्ट वाट हियर, सो दिस ऑक्सीजन इज रिएक्ट विद ऑक्सीजन एट कार्बन नंबर फर्स्ट एंड सेकेंड, इट इज कॉल्ड और व्हाट ये अल्फा बीटा, इसको बोलेंगे हम लोग बेटा अल्फा कार्बन. फर्स्ट वाले को टू क्या बोलते हैं, बीटा कार्बन. इट्स अ अल्फा कार्बन, इट्स अ व्हाट हियर द बीटा कार्बन. सो इट इज कॉल्ड 1-2 और अल्फा बीटा ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज एट कार्बन नंबर फर्स्ट एंड सेकेंड. सो क्वेश्चन कैसे आता है एग्जाम में आपको, राइट डाउन द स्ट्रक्चर ऑफ द व्हाट लैक्टोज बाय हावर्ड पोजन फार्मूला और माल्टोज. सो माल्टेज विच इज मॉलिक्यूलर फार्मूला दिस एंड दिस आर प्रिपेयर्ड व्हेन द टू सिमिलर ग्लूकोज यूनिट विच अल्फा नेचर आर रिएक्ट टू ईच अदर लॉस ऑफ वाटर मॉलिक्यूल एंड टू फॉर्म द 1-2 और अल्फा बीटा ग्लाइकोसाइड लिंकेज कॉल्ड व्हाट हियर द माल्टोज. थर्ड, सिमिलरली द लैक्टोज इज कॉल्ड द मिल्क शुगर. फर्स्ट ऑफ ऑल लैक्टोज कॉल्ड द मिल्क शुगर, क्वेश्चन आता है सीटी में आपको, बट द सेकंड नेम लैक्टोज कॉल्ड द मिल्क शुगर. सो बोथ थ्री इज ऑल्सो कॉल्ड द वाट रिड्यूसिंग शुगर. All the monosaccharide or disaccharide is example of what here? Reducing sugar. Whereas the polysaccharide is called what here? The non-reducing sugar. ये भी आपको याद रखना है, ठीक है. Now lactose, which has similar molecular formula like that of A or B, C12H22O11. But this lactose are prepared with the help of two different monosaccharide. First called as galactose, and second is called what here? The first called as galactose, and second is called what here? Beta. What is beta? D. glucose. So how to prepare the lactose? So lactose are prepared when the beta D galactose is react with the beta D glucose on the carbon number first of the beta D galactose and carbon number fourth of the beta D what here glucose, it form the what? The lactose. How this reaction happens? So we take here, this is the structure of the what? Galactose. Where structure of what here? The structure of the beta D glucose. Like structure ko yaad rakhna beta. सिमिलर देखो, आपको याद रखना है बेटा कि यहाँ पे आपको याद रखना है कि जो दो यूनिट हम ऐड कर रहे हैं मोनोसैकेराइड, उसमें कौन कौन से रिएक्शन ले रहे हैं. देखो यहाँ पे फॉर एग्जांपल सुक्रोज में दो डिफरेंट यूनिट यूज़ किए, सुक्रोज आर फॉर्म विद द हेल्प डिफरेंट मोनोसैकेराइड. फर्स्ट कॉल वाट हियर अल्फा डी ग्लूकोज यूनिट एंड वाट सेकंड बीटा डी फ्रुक्टोज, ये दोनों को रिएक्शन किया तो सुक्रोज बना यहाँ पर. ठीक है, स्ट्रक्चर आपको क्या याद रखनी है वो, यानी जब कंपाउंड को प्रिपेयर करते हैं कौन सी यूनिट लेती है हम लोग, और ब्रेक करते हैं तो भी सिमिलर यूनिट मिलेंगे हमारे को. ठीक है, सेकंड माल्टोस किसे प्रिपेयर हुआ है, सो माल्टोस आर प्रिपेयर विद द हेल्प ऑफ अल्फा डी ग्लूकोज यूनिट एंड सेम सिमिलरली सेकंड पे अल्फा डी ग्लूकोज यूनिट. थर्ड, अब यहाँ पे लैक्टोज जो है और दोनों में क्या है 1-2 और अल्फा बीटा ग्लाइकोसाइड लिंकेज फॉर्म हुआ यहाँ पर. नेक्स्ट ईयर
लैक्टोज मिल्क शुगर है, ठीक है। अब वो कैसे बना, इट इज प्रिपेयर विद द हेल्प ऑफ फर्स्ट बीटा डी गैलेक्टोज एंड व्हाट बीटा डी ग्लूकोज, इससे फॉर्म हुआ। और दोनों का स्ट्रक्चर और कार्बन नंबर फर्स्ट एंड फोर्थ, यहाँ पे जो 1,4 कॉल इज व्हाट, 1,4 कॉल इज ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज, इससे फॉर्म हुआ। इट इज ऑल अबाउट अबाउट स्ट्रक्चर ऑफ अ डाइसेक्राइड, फर्स्ट सुक्रोज, सेकंड व्हाट हियर द माल्टोज एंड थर्ड कॉल इज व्हाट हियर लैक्टोज, इस तरीके स्ट्रक्चर। आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू, स्ट्रक्चर ऑफ अ माल्टोज लैक्टोज एंड व्हाट हियर द सुक्रोज। तो आपको याद क्या रखना है, स्ट्रक्चर तो आपको याद ही रहेगी बेटा, कौन कौन से, यानी व्हेन द ब्रेकिंग ऑफ अ शुगर शुगर सो सुक्रोज व्हाट वी गेट ग्लूकोज एंड फ्रुक्टोज, इट आल्सो प्रिपेयर्ड विद द हेल्प ऑफ दिस सिमिलर व्हाट हियर मोनोसैक्राइड्स। सेकंड द व्हेन द हाइड्रोलिसिस ऑफ माल्टोज व्हाट वी गेट अल्फा डी ग्लूकोज यूनिट एंड सेम टू सिमिलर व्हाट हियर द मोनोसैक्राइड अल्फा डी ग्लूकोज। वेयर इज द लैक्टोज ऑन हाइड्रोलिसिस व्हाट वी गेट, वन मॉलिक्यूल गैलेक्टोज सेकंड मॉलिक्यूल ग्लूकोज। जिस तरीके से बेटा वो फॉर्म होते हैं तब भी याद रखना है, और जो जब उसको ब्रेक करते हैं विद द हेल्प ऑफ वाटर तब भी वो सेम मॉलिक्यूल हमको मिलती है, ठीक है। सो वी टेक द व्हाट हियर स्ट्रक्चर द डाइसेक्राइड, सो व्हेन हाइड्रोलिसिस ऑफ डाइसेक्राइड इट गिव्स टू सिमिलर मोनोसेक्राइड और डिफरेंट मोनोसेक्राइड डिपेंड अपॉन द व्हाट हियर डाइस, एग्जांपल हियर सुक्रोज इट गिव द टू डिफरेंट मोनोसेक्राइड, वेयर इज द व्हाट हियर द माल्टोज विच गिव्स टू सिमिलर मोनोसेक्राइड, वेयर इज द लैक्टोज इट आल्सो गिव टू डिफरेंट मोनोसेक्राइड्स, ओके। सो ऑल दिस इज द एग्जांपल ऑफ व्हाट मोनोसेक्राइड एंड डाइसेक्राइड इज एग्जांपल ऑफ व्हाट हियर रिड्यूसिंग शुगर, ओके। एंड द सिमिलरली द सुक्रोज इज अ बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ इन्वर्ट शुगर, इट मीन्स इट इज अ वेरी स्वीटनेस एज कम्पेयर टू लैक्टोज एंड माल्टोज, सो दैट्स वाई दिस शुगर इज ऑल्सो कॉल्ड एज, सेकेंड नेम क्या है इसका, केन शुगर। दिस शुगर ऑल्सो कॉल्ड इज वाट हियर बेटा, केन शुगर और शुगर केन, इसका सेकेंड नेम क्या आता है, शुगर केन और केन शुगर भी नाम आता है इसका सुक्रोज का, ठीक है बेटा, ओके। इस तरीके स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है बेटा, ये अच्छे से आपको निकालना है, ठीक है, इसकी प्रैक्टिस करनी है आपको, ओके। थैंक यू सो मच।